Unmasking the truth, discussing point of views, one voice, one station, Shere Punjab Radio, AM 600. सुखपाल जी, मैनूं सब तो पहले तो यह दसो, जिहड़ियां परसों जो भी ईडी ने किया, कितना ना कितने इस करके तुहानूं लगदा कि क्योंकि तुसीं किसानां दे नाल खड़े हो हमेशा ही, और जदों भी कदे मुखालफत भी की आ, और हमेशा ही तुसीं कदे भी अपने बोलन दे विच गुरेज नहीं किया, क्रिटिसिजम करन च कदे गुरेज नहीं किया, तुहानूं लगदा कि इस दा नतीजा है सारा कुछ? देखो मंत्री जी, इस वक्त जिहड़े सारे देश दे हालात ने ना पोलिटिकल, आपां इक वारी उहनां ते जी गौर करांगे डिस्पैशनेटली, आपां नूं सारी जिहड़ी बीजेपी गवर्नमेंट दा जिहड़ा ईविल डिजाइन है ओह सारा समझ आ जाएगा जी। तुसीं देखो जदों शहीन बाग दा मोर्चा लग्गिया सीगा, किस तरह उदों मतलब जिन्हें ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट सी, जिहड़े लोग जर्नलिस्ट सी, मीडिया परसन सी, जिहड़े माड़ा मोटा भी बीजेपी दे उस जिहड़ा एंटी माइनोरिटीज लॉ जिहड़ा लियाउणा चाहुंदे सी उहदा विरोध करदे सी, उहनां सब नूं गवर्नमेंट ने युआपा वर्गे काले कानून दे अंदर तहत परचे दर्ज करके जेलां विच सुट दित्ता। उहदे च कई चंगे चंगे इंटलैक्चुअल विद्वान लोग भी सीगे जी, और उस तों अलावा एक कंसिस्टेंटली बीजेपी ए जिहड़ियां इहनां दीआं इहनां दे कोल एजेंसीज ने, सीबीआई है, ईडी है, इनकम टैक्स अथॉरिटीज आ, ये अपने पोलिटिकल ओपोनेंट्स नूं लगातार ब्रो बीट कर रहे ने। तुसीं मैनूं दसो कि पिछले 7 साल विच एक भी बीजेपी दे लीडर नूं किसे एजेंसी ने किसे किते मनी लॉन्डरिंग विच, ड्रग्स विच, या किसे तरह दे गल विच किसे बीजेपी लीडर नूं किसे एजेंसी ने फड़िया अज तक? की सारे देश विच 120 करोड़ आबादी दे, 130 करोड़ आबादी दे देश विच बीजेपी जिन्ने कारकुन ने ओह सारे दुद्ध धोते हो गए ने, ते सिर्फ जिहड़ियां नॉन बीजेपी पार्टियां ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹੀ ਕਿਉਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਲੀਡਰਸ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਂਟੀ ਬੀਜੇਪੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਆਹ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਮੁਫਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਈਦ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਡਾਟਰ ਮਹਿਬੂਬਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਮਨੀ ਲਾਂਡਰਿੰਗ ਦਾ ਕੇਸ ਬਣਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈਵਾਲ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਠੀਕ ਆ, ਜੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਭਾਈਵਾਲ ਤਾਂ ਤੋੜ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਐਂਟੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਤੇ ਵਟ ਐਵਰ ਮਨੀ ਲਾਂਡਰਿੰਗ ਤੇ ਜੇ ਵੋ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਈਡੀ ਦਾ ਰੇਟ ਹੋਇਆ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਮੈਸੇਜਸ ਪਾ ਕੇ ਵਟਸਐਪ ਭੇਜ ਕੇ ਜੀ, ਕਿ ਇਹ ਸਰਾਸਰ ਬਦਲਾਖੋਰੀ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਫ ਲੇਟ ਮੈਂ 2-3 ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਿੰਚ ਕੀਤੀਆਂ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਉਹ ਮੈਂ ਉਠਾਈਆਂ ਸੀ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ UAPA ਦਾ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕਰਤਾ ਸ਼ੁਰੂ, ਕੇਂਦਰ ਦੀ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਨੇ, NIA ਵਗੈਰਾ ਨੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਔਨ ਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਜ਼ੀਰੋ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ, ਮਹਿਜ਼ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਇਨ ਦਾ ਮੀਨ ਟਾਈਮ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਪਾਰਟੀਸੀਪੇਸ਼ਨ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਨੋਨ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ 'ਚ, ਆਪ ਖੁਦ ਜਾ ਕੇ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇਮਦਾਦ ਕੀਤੀ। ਔਰ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੋ ਨਵਰੀਤ ਦਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ, ਨਵਰੀਤ ਸਿੰਘ ਡਿੱਬਾ ਦਾ ਜੀ, ਉਹਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਸ਼ੂ ਉਠਾਇਆ ਔਰ ਉਸ ਨੂੰ ਇਸ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਉਠਾਇਆ ਕਿ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਡਿੱਬਾ ਨੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਮੂਵ ਕਰਤਾ, ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਇਸ਼ੂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਔਰ ਸਾਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਮੰਗ ਲਿਆ ਵਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਤਾਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਚੱਕ ਰਹੇ ਨੇ ਕੋਈ ਡਰੱਗਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਸਟੇਅ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਜੋ ਮਾਮਲਾ ਵਾ ਜੀ, ਔਰ ਉਹ ਕੇਸ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ 2015 ਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਣ 6 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅਚਾਨਕ ਕਿੱਦਾਂ ਚੇਤੇ ਆ ਗਿਆ? ਉਦਣ ਚੇਤੇ ਆਇਆ ਜਿੱਦਣ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਵਾਲੇ ਕੇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ? ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਰਿਹਾ ਈਡੀਆ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਜੀ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰ ਮੀਡੀਆ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਹੋਰ ਉਛਾਲ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਫਰਜ਼ੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਮਨੀ ਲਾਂਡਰਿੰਗ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਡਰੱਗਸ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਵਾ, ਜਦਕਿ ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਡਰੱਗਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰਜ਼ੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸੀ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡੀਲਿੰਗਸ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਘਰੇਲੂ ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਊਂਟ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਨ ਇਨ ਲਾਅ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਕੋਈ
ट्रांजैक्शन ने अपने बेटे तो सो ये हम ट्रांजैक्शन नॉर्मली है जी फैमिली दे विच केयर पैसे लोड होंगी ले लें मतलब इस लेवल तक रिकॉर्ड जरा लेके गए ने हैरान हो गए कि इस अंदोलन दौरान ना मेरे बेटी ने कुछ कहा कि मैं अपने फार्मर्स एजुकेशन असं भी कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं चलो जो उन्होंने दिल्ली किया तो एक परमल सिंह खालसा एम एल ए भदौड़ ने मैंने कहा जी कि मेरे हल्के तीन या चार कैंसर पेशेंट्स ने अगर तुम मदद उन्होंने करवा दो मैं अपनी बेटी ने गल की कहते जरूर करा उन्होंने जेडे डिटेल से ना उन्होंने कैंसर पेशेंट का नाम तो बैंक डिटेल्स मैं अपनी बेटी फॉरवर्ड करता जी उन्होंने उन्होंने बैंक डिटेल्स देख के उन्होंने अकाउंट्स में जिन्ना भी 25,000 रुपया जिन्ना कहा परमल सिंह खालसा ने पा दिता वो भी मनी लॉन्डरिंग का रिकॉर्ड बना के लेके गए ने किसी चंगे नेक काम भी मनी लॉन्डरिंग कन्वर्ट कर फिर मेरे घरों जिन्हें भी डॉक्यूमेंट से जिदा फर्ज मेरे घर तो बहुत डॉक्यूमेंट पे ने लोगों का जेडे स्कैंडल उठते हैं कोई भी आदमी सारे मैं अप्रोच करते हैं कि साडे इस इशू हाईलाइट करो जी एक फाइल पई सी मेरे को घर लोकपाल पंजाब दे कोल बीबी जगीर कौर के खिलाफ एक शिकायत हुई हुई है 2011 की जी कि उसने 22 एकड़ जमीन अपने ही पिंड बेगोवाल की सरकारी जमीन से नजायज कब्जा किया उस फाइल में एक डॉक्यूमेंट कट के उन्होंने भी बिच नाल जोड़ता मैं तुम ये दसो मैं कि यह तो मैं एक एज ए क्रूसेडर करप्शन के खिलाफ लड़ रहा वहां जिले मनी लॉन्ड्रिंग की है कहते नहीं जी हमको ये चाहिए जी मेरे अपने प्रॉपर्टी के जेडे टाइटल्स ने डॉक्यूमेंट्स ने इदा का काफी बुलंदा जहा बना के कट्ठा करके सारा लै गए पर मैनू उन्होंने कोई ठोस गल नहीं दस सके कि अभी इनवेस्टिगेट तुम करन क्यों आए सो इस करके आई फील इट इज आउट ऑफ इट इज अ विंडिक्टिव एक्शन अगेंस्ट मी बिल्कुल सुखपाल जी मैं देख रहा विधानसभा च इस चीज का कल रेजोल्यूशन भी पास किया गया बड़ी सपोर्ट मिली है इस गल की कि किस तरह की केंद्रीय दी जिहड़ी एजेंसीज आ वो इंटरफेयर कर दी और लोगों एक तरह का डराउण का काम कर रही हैं विधानसभा का एम एल एज का मंत्रियों का तुहाडी सपोर्ट दे विच आना तुसीं किस तरह देखते हो इसनों नहीं मैं सब का बहुत शुक्रिया अदा किया मैं कल हाजिर से विधानसभा जो रेजोल्यूशन की डिमांड की ना कंवर संधु एम एल ए खरड़ ने जी तो स्पीकर का बड़ा पॉजिटिव रवैया से इनफैक्ट नवजोत सिंह सिद्धू ने उठ के बहुत सख्त शब्दों के सारी कार्रवाई की निखेधी की और फिर पार्टियां दे कटिंग अक्रॉस मेरे तो मेरी गैर हाजिरी च भी परसों परमिंदर सिंह ढींसा ने कंडेम किया एंड आई बिलीव के चरणजीत सिंह चन्नी ने भी किया जी टेक्निकल चन्नी ने किया इवन शरणजीत सिंह ढिल्लों जेडे अकाली दल दी पार्टी दे लीडर ने सो मेरा ख्याल है कि उन्होंने ए लगता सीगा कि मतलब कि साडे स्टेट दे उत्ते भी टक्का वज रहा वा क्योंकि केंद्र दी सरकार लगातार साडी जेडे अधिकार ने पंजाब दे जिदा हुण अकाली कानून बनाए ने खेती दे दे हैव इन्फ्रेंज्ड अपॉन एग्रीकल्चर विच इज बेसिकली अ स्टेट सब्जेक्ट लाइकवाइज साडी GST नहीं दिंदे साडे रूरल डिवेलपमेंट फंड रोकी बैठे ने सो किते ना किते जिहड़ा इह बहुत ज्यादा केंद्रीकरण किया जा रहा वा सूबिया का ये उहदे खिलाफ भी एक इशारा एक मता वा तो मैं अपनी सारी विधानसभा दे समूह पार्टियां दा मैंबर्स दा बहुत बहुत धन्यवाद करदा कि उन्होंने सॉलिडैरिटी दिखाई क्योंकि सब नूं पता वा सारे जानदे ने कि जो कुछ किया जा रहा मेरे खिलाफ मन घटदा है जी सुखपाल जी तुहानूं बाहरों भी मैं देखिया हमेशा ही बहुत सपोर्ट मिलती है जिहड़े NRIs ने चाहे कैनेडा अमेरिका यूरोप च बैठे आ वह भी हमेशा ही जो तुसीं मुद्दे उठाउंदे हो तुहाडे नाल हमेशा सपोर्ट ते खड़े हो इस बारे तुसीं कुछ कहना चाहुंदे हो जी नहीं मैं उन्हां दा शुक्रिया अदा कर सकदा बहुत मेरे लिए हमायत करदे ने अरदासा करदे ने मैनूं लगदा इदां दे चंगे लोकां दी बदौलत ही बचे हुए ने तां इदां दे हमले तां मेरे ते बहुत वार पहलां होए ने मनप्रीत जी जी मतलब व्हेनेवर आई हैव अपोज्ड एनी रोंग डूइंग ऑफ एनी गवर्नमेंट फर्स्ट थिंग दे डू इज दे पिक अप अ केस अगेंस्ट मी अकाली दल दी सरकार वेले मेरे ते 6 झूठे मुकदमे दर्ज किए गए सी जिहड़े सारे हाई कोर्ट ने क्वॉश किए बिल्कुल पिछली वार इनफैक्ट इस सरकार च मैं जदों लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनिया तां जदों मैं राणे गुरजीत दा ओह माइनिंग स्कैंडल चक्किया ते उहनूं इस्तीफा देना पिया ते उहनां ने मेरे ते ओह ड्रग्स दा मामला जिहनूं हुण ईडी जोड़ रही सी इहदे नाल विच फॉर जिहदे विच मेरा कोई सरोकार नहीं सी सिर्फ टेलीफोन कॉल्स दा आधार बना के यू कैन नॉट अक्यूज समबडी और अल्टीमेटली ओह सारे केस नूं वी सुप्रीम कोर्ट ने स्टे किया होया पहली बार नहीं मेरे ना हो रहा है बड़ी बार मेरे ना लगातार हो रहा वा तो मैं उही तक तुहानू कहना चाहना कि जेडे चंगे लोग ने चाहे विदेशां च बैठे ने साडे देश ने उहनां दीआं अरदासां दी बदौलत ही साडा
ਮੇਰਾ ਬਚਾਅ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। ਔਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਕੁਦਰਤ ਵੀ ਬੜੀ ਬਿਆਨ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗਲਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੁਖਪਾਲ ਜੀ, ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਰੇਡੀਓ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, ਗੁੱਡ ਡੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। Straight to the point, direct and clear. News as it happens, when it happens. Only on Shere Punjab Radio, AM 600. Trusted source for news talk.